ये कहानी परिंदों की नहीं, इंसान की सोच की है। एक औरत के पास एक तोता था। वो रोज उसे बोलना सिखाती और कहती, बोल ताकि सब सुने। एक आदमी के पास एक कबूतर था। वो उसे अजद छोड़ देता और कहता, उड़ ताकि तू जी सकाए। वक्त गुजरा, तोता बोलना सीख गया मगर पिंजरे से बाहर कभी ना जा सका। कबूतर कुछ कहता नहीं था, लेकिन आसमान उसका घर बन गया। फर्क परिंदे का नहीं, मालिक की सोच का होता है। लाइक एंड सब्सक्राइब। अगर सोच बदलनी हा वैसी आपको कौन सा परिंदा पसंद हा, तोता चुनो या कबूतर, कमेंट्स में जरूर बताना।